कौन था? मनीष भाई? पाजी की लाइनअप हो गई है क्या? पाजी आ रहे हैं, मैं लाइनअप कर रहा हूँ। हटो! ठीक है, आप इसमें चढ़ाओ, मैं आगे जाके देख के आता हूँ क्या सीन है। तो हुआ है जब पहली बार जिससे की वही चीज यूज की थी। बड़ा बाप है। बड़ा बाप बैक दो। ओके प्रणव, मेरे पीछे आ जाना, हम दूसरी साइड घूम के आते हैं थोड़ा सा। रुक जाओ, हम रिवर्स लेंगे। मनीष भाई क्या हुआ? लॉकर लगा के भी बड़ा पाव पे नहीं चढ़ रही है? किस तरफ जा? चाइनीज बिल्ली गंदे हुए गंदे कोई नहीं अच्छा दोबारा गाड़ियाँ धोनी पड़ेगी बंद कराइए दोबारा। नहीं ठीक है, डुएबल है। फर्स्ट टाइम में गया था मैं तो, आपका ट्रैक्शन कंट्रोल पता नहीं क्या करेगा, बट मेरे को फर्स्ट टाइम काम करता है इस पे। इस बार बम्पर मत फोड़ लेना। स्टॉप स्टॉप स्टॉप, ये वही जगह है जहाँ आपने बम्पर हिट किया था एक बार पहले। चलो गो। फर्स्ट हाई, थोड़ा सा पावर देके स्टीयर करके बिल्कुल सीधा जाना है, कोई दिक्कत नहीं है। चीनी बिल्ली चमत्कारी है, हमारे पास ओपन डिफ्स हैं। आगे लोग गाड़ियाँ पीछे पीछे लो। ऊपर क्या करना, ऊपर क्या करना? ऊपर चलते रहो मनीष भाई सीधा, ये हमने किया हुआ है कई बारी।
हेमंत भाई, you are next in line. रोके रोके माय बैड, मुझे पता नहीं, मुझे पता था बस रुकती नहीं है। तो लगा ली और सेकंड में चढ़ा हूँ। This is the climb, जिसमें हल्का सा राइट मुड़ना पड़ता है ऊपर जाके. अरे जम गए यार सारे ऑब्स्टिकल बारिश की वजह से. मेरी गाड़ी क्रॉल करती हुई चढ़ गई इस पे सेकंड लो में. इसमें चढ़ के हल्का सा राइट को मुड़ना है. एवरीबॉडी कमिंग. मैं तो दूसरी साइड से नीचे आ गया हूँ. आ जाओ प्रणव, गो स्ट्रेट. मनीष भाई लोकेशन. नीचे वो चढ़ूंगा जहाँ ब्रेक में लगी मेरी गाड़ी की. यहाँ क्या हुआ था? ब्रेक में लगी थी. ओके, वो वाला ऑब्स्टिकल कर रहे हो? ओके, कमिंग देयर. coming from monsoon time to your place. कृपया ध्यान रखें एक दूसरे के अंदर क्रैश नहीं हो जाएं. ध्यान रखेंगे.
मनीष भाई जहाँ से ऊपर जाने की कोशिश कर रहे हैं मैं उसके ऊपर पहुंच गया हूँ। अदर साइड ऑफ फुल पॉइंट। यस सर। फुल क्लियर है, मैं ऊपर आ जाऊं? ऊपर क्लियर है, आप आ जाओ। डिफ्लॉक है तो डिफ्लॉक ऑफ करो पहले। ऑफिसर सर, डिफ्लॉक ऑफ, 4x4 लो, रिवर्स। वहाँ से चढ़ानी आपने, जहाँ से मनीष भाई ने चढ़ाने की कोशिश की? नहीं सर, नीचे उतरना है बस। मनीष भाई व्हाट हैपेंड? उतारी जा सकती है यहाँ से? बिल्कुल उतारी जा सकती है। गो इजी गो स्मूथ। मेरे को ये ट्रेल बिल्कुल अच्छे से याद है, इसलिए मैं इतने आराम से उतार रहा था। आप पहले अपनी गाड़ी लाइन अप करो, उतरो, देखो, उसके बाद उतारना। लेफ्ट में है ना, कितना बड़ा गड्ढा कर दिया। ये वाला हाँ लेफ्ट में। हाँ मेरी गाड़ी संभाल तो उसमें है। इधर को जो है, हाँ। इधर नहीं घुसेंगे। आप बिल्कुल अंदर जा रहे हो या बाहर को जा रहे हो? पीछे जगह अंदर लाइन अप करो। खड्डा राइट को है लेफ्ट को है? लेफ्ट टायर में। लेफ्ट टायर पे लिख के आता हूँ। प्रणव पहले है ना गाड़ी लाइन अप करके आना। जहां तक आपकी गाड़ी गई थी वहां तक की बात कर रहे हो ना? ट्राई मार लेते हैं, हल्का सा साइड में करो मनीष भाई। चढ़ गई मनीष भाई? मजे से फर्स्ट फ्लो में आ गई। नहीं, आपकी वाली एग्जैक्ट लाइन के ऊपर लेके आया था, बस मैंने फर्स्ट फ्लो क्या अपना फर्स्ट हाई के अंदर फ्लोर करके रखी गाड़ी। मोमेंटम भी लूज नहीं करने दिया और आरपीएम भी नीचे नहीं आने दिए। नीचे नहीं गाड़ी? आरपीएम नीचे नहीं आने दिए, मतलब पावर जोन में रखी गाड़ी। आने दे, डोंट स्टॉप। गाड़ी लगी नहीं नीचे? बिल्कुल नहीं लगी सर, बट कीप टू द लेफ्ट लाइन। जब आप उस कर्व के अंदर घुसते हो तो कीप टू द लेफ्ट लाइन।
आप जो चढ़ेंगे